मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की नगरी अयोध्या आईएएस में आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। जैसा कि मैं आशा करता हूं आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप लोगों की पढ़ाई अच्छी तरह से चल रही होगी। जो मेहनत पे भरोसा करते हैं वो किस्मत की बात नहीं करते। सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता है, यह केवल संघर्ष मांगता है। तो आज हम लोग काली खांसी के बारे में अध्ययन करेंगे। इसे जो है कुकर खांसी, व्होपिंग कफ के नाम से जाना जाता है। तो पढ़ने से पहले हम लोग पहले जान लेते हैं कि हम लोगों को पढ़ना किस तरह से है, तैयारी किस तरह से करना है। तो आप लोग परीक्षा की तैयारी करने से पहले सही तरह से आप लोग सोच विचार ले, पहले कंफर्म हो जाए कि हमको बनना क्या है, तैयारी हमको किस चीज की करना है। टारगेट लक्ष्य बनाने से पहले 1000 बार जो है सोच लीजिए। उसके बाद एक लक्ष्य आप लोग निर्धारित कर लीजिए। लक्ष्य निर्धारित करने के बाद आप लोग तैयारी स्टार्ट कीजिए। ऐसा नहीं कि जैसे हमको पढ़ना है मैथ और हम पढ़ रहे हैं उर्दू, तो इस तरह की तैयारी करने से कुछ होने जाने वाला नहीं है। जिस तरह से मजदूर जो है इतना मेहनत से काम करता है, लेकिन उसकी मेहनत के अपेक्षा उसको जो पैसा नहीं मिल पाता है, उसी प्रकार 24 घंटा पढ़ने से जो है कुछ होने वाला नहीं है। सही दिशा में कड़ी मेहनत होना चाहिए, तो जो है हम लोगों को सफलता मिलेगी। लेकिन पहले एक लक्ष्य को निर्धारित करना होगा कि हमको इस चीज की तैयारी करना है। पीसीएस की तैयारी, आईएएस की तैयारी, डॉक्टर, इंजीनियर, पुलिस, दरोगा, टीचर, जो आपको निर्धारित करना हो, फोर्स में जाना हो, वो पहले निर्धारित कर लीजिए। फिर उसके बाद जो है तैयारी करना स्टार्ट कीजिए। क्योंकि जब कई जगह जो है समय वेस्ट करोगे तो वहां से उतना आपको जो है सफलता मिलने का कम चांस रहेगा। और जब आप एक लक्ष्य निर्धारित कर करके एक जगह मेहनत करोगे तो आपको जो है सफलता सुनिश्चित है कि आगे चल करके मिलेगी। तो 50 जगह 1 फीट गड्ढा खोदने से अच्छा है कि एक जगह क्यों ना 50 फीट गड्ढा खोदा जाए कि जो है पानी मिल जाए। अगर 50 जगह हम लोग एक फीट गड्ढा खोदते हैं तो पानी जो है कभी नहीं निकल सकता। अगर एक जगह 50 फीट अगर गड्ढा खोदते हैं तो वहां से पानी अवश्य ही निकलेगा। इसी तरह से तैयारी भी ऐसे है। अगर 10 कंपटीशन की आप तैयारी कर रहे हो तो उसमें से परीक्षा निकलने का कम संभावना बनता है। लेकिन अगर एक ही कंपटीशन की, एक ही परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हो, एक ही विषय की तैयारी कर रहे हो या एक ही कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, तो इतना हो सकता है कि समय थोड़ा लगे, लेकिन यह है सफलता सुनिश्चित है कि आपको आगे चल करके मिलेगी जरूर। तो आप लोग एक लक्ष्य निर्धारित कीजिए और उस लक्ष्य के अकॉर्डिंग पढ़ाई करने का काम कीजिए। और पढ़ने का भी तरीका होता है। जैसे लक्ष्य बना करके बैठिए कि आज हमको ये चैप्टर खत्म करना है, बिना खत्म किए जो है हटना नहीं है। और साथ साथ उसको अंडरलाइन करते हुए मेन पॉइंट को जो है नोट भी करना है साथ साथ। चलिए बात को बहुत आगे ना बढ़ाते हुए आइए हम लोग काली खांसी के बारे में
अध्ययन करते हैं। काली खांसी, इसे कुकर खांसी भी कहते हैं। whooping cough, whooping cough के नाम से जाना जाता है। यह बीमारी प्रमुख रूप से बोर्डेटेल्ला नामक जीवाणु के द्वारा होता है। तो ये बोर्डेटेल्ला नामक जो जीवाणु है, यह 2 वर्ष से कम आयु के बच्चे के श्वसनांग को यह जो है प्रभावित कर देता है, जिससे बच्चे को सांस लेने में जो है दिक्कतें आने लगती हैं। और जो है जैसे जब सांस लेने में दिक्कतें आती हैं तो जैसे दम घुटने लगता है। जैसे बड़ों की तो हालत खराब ही हो जाती है, वो तो बच्चे रहते हैं, बच्चों को तो और भी दिक्कत रहती है। 2 साल का से कम का बच्चा है तो वो कुछ बोल भी नहीं पाता, बता भी नहीं पाता कि हमको दिक्कत क्या है। तो उसके दर्द और हर चीज को जो है माँ ही महसूस कर सकती है, क्योंकि माँ इस दुनिया की सबसे शक्तिशाली ही होती है। अगर आप कितने भी दुख में हो, कष्ट में हो, अगर माँ सिर पे अगर हाथ रख देती है तो जान लीजिए कि एकदम दुख और कष्ट सारे उस समय के लिए तो एकदम दूर हो जाते हैं। तो आइए यहाँ पर जो बच्चा होता है उसका श्वसनांग जो है प्रभावित हो जाता है, और इस रोग में प्रमुख रूप से DPT का टीका दिया जाता है, डिप्थीरिया पर्ट्यूसिस टिटैनी के नाम से। यह टीका जो है 3 रोगों में दिया जाता है, डिप्थीरिया, काली खांसी और टिटनेस में जो है इस टीके को जो है दिया जाता है। तो यह टीका जो है जन्म लेने के बाद जो है बच्चों को, शिशुओं को जो है दिया जाता है। तो आइए हम लोग देखते हैं किस बैक्टीरिया से जो है होता है। तो कुकर खांसी जो है यह जो है बोर्डेटेल्ला पर्ट्यूसिस नामक जीवाणु से होता है। यह जो है खांसने या छींकने से जो है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में पहुंच जाता है, और यह जो है 2 वर्ष से कम आयु के बच्चों में, 2 वर्ष से कम आयु के बच्चों में यह जो है होता है। इससे जो है बच्चों का श्वसनांग प्रभावित हो जाता है। श्वसनांग प्रभावित हो जाता है, और इस रोग में DPT का जो है टीका लगाया जाता है। DPT, डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस, डिप्थीरिया पर्ट्यूसिस टिटैनी, डिप्थीरिया पर्ट्यूसिस टिटैनी, यह जो है हीमोफिलस, इसी को जो है हीमोफिलस के नाम से भी जाना जाता है।
हीमोफिलस परट्यूसिस। हीमोफिलस परट्यूसिस। तो अगर आप लोगों के घर में अगर बच्चा है तो उसको जन्म लेने के तुरंत बाद मतलब 6 महीने के अंदर जो है टीका जो है सभी जितने भी जिस टाइम पे टीके लगते हैं उसको समय समय पर जो है लगवाना चाहिए। अगर डेट के बाद जो है टीका लगवाया जाता है तो वह जो है प्रभावी नहीं होता है। तो जिसके कारण जो है आप लोग समय से टीका लगवाइए और सही दिशा में कड़ी मेहनत करिए तो सफलता मिलेगी। यह है कि आप लोग सही दिशा में एक लक्ष्य निर्धारित करके मेहनत करेंगे तो 100% गारंटी है कि आपको आगे चल करके सफलता मिलेगी जरूर। लेकिन यह है कि धैर्य बना करके सही दिशा में कड़ी मेहनत करना होगा। यह है अकताने से काम होने वाला नहीं है, क्योंकि जो गवर्नमेंट जॉब है वो गवर्नमेंट अपने सिस्टम से निकालती है, परीक्षा करवाती है, एग्जाम करवाती है और रिजल्ट जारी करती है। तो इसमें जो समय लगते हैं तो उसी के अकॉर्डिंग आपको पढ़ना है। यह है कि अगर कंटिन्यूटी आप जो है ईमानदारी से 6 महीने पढ़ देंगे तो कोई वनडे एग्जाम ऐसा नहीं है कि निकलेगा नहीं, सब एग्जाम निकलेंगे। लेकिन 6 महीने आपको मोबाइल से फोन से बात करना, व्हाट्सएप, फेसबुक, इन सबको जो है त्यागना पड़ेगा। उसके बाद में आप जो इच्छा वो करें, लेकिन पहले जो है सफल हो जाइए। तो फिर जो है सफल होने के बाद अपने जो हित मित्र रिश्तेदार भाई बंधु हैं सभी को साथ में ले करके चलना है, सभी का सहयोग करना है। क्योंकि जो जानवर होते हैं वो भी अपने बच्चों के लिए अपने परिवार के लिए काम कर लेते हैं, लेकिन मानव होने के नाते हम लोगों का दायित्व है कि हम लोग अपने हितबंद रिश्तेदार और सगे संबंधी या पूरे देश के लोगों का जितना भी हो पाए उतना हम लोगों का दायित्व बनता है कि सहयोग करें। और सबसे सर्वोपरि पहले देश होना चाहिए। सभी नवयुवक के दिलों में, सोच में सबसे पहले जो सर्वोपरि है वो देश है, उसके बाद और कुछ। तो हमारा यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो आप लोग हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।